हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर रचना, होम्योपैथिक फिजिशियन। आज मैं आप लोगों को होम्योपैथिक ट्रीटमेंट में चिल्ड्रन डिसीज़ेस की होम्योपैथिक मेडिसिन्स बताऊंगी। चिल्ड्रन डिसीज़ेस में कॉमन डिजीज़ होती है कोल्ड, कफ, फीवर, बॉडी एक, थ्रोट इन्फेक्शन, स्नीजिंग एंड रनिंग नोज। बैक्टीरियल इन्फेक्शन स्टेफाइलोकोकस के कारण ये कंडीशंस, ये साइनिंग सिम्टम्स प्रोड्यूस होते हैं बॉडी में, ये डिसीज़ हो जाती है। इनकी होम्योपैथिक मेडिसिन है। एक्यूट कंडीशन में आप एकोनाइट 6 पावर में 3 टाइम्स अ डे फॉर 1 वीक के लिए यूज़ कर सकते हैं। सेकेंड, बेलाडोना 6 पावर में 3 टाइम्स अ डे 3-4 डेज के लिए यूज़ कर सकते हैं। बेलाडोना मेडिसिन किस कंडीशन में आपको यूज़ करने हैं? अगर न्यूबॉर्न बेबी है या 2 साल का 3 साल के बच्चा है, उसको फीवर है जो कि दिन में रहता है, रात में नहीं रहता है, या रात में रहता है तो दिन में नहीं रहता है, साथ में स्वेटिंग हो रही है, कोल्ड कफ है, स्नीजिंग है, रनिंग नोज है, तो उस कंडीशन में आप बेलाडोना 6 पावर में यूज़ कर सकते हैं, वो भी 4-5 डेज के लिए। नेट्रेम और 6 पावर की 3 टाइम्स अ डे यूज़ कर सकते हैं। अगर साथ में अगर छोटा बच्चा है, वो उसको स्नीजिंग है, कोल्ड कफ है, फीवर है, नाक बहती है या ब्लॉकेज हो जाती है, तो आप नेट्रामेओ 6 पावर में यूज़ कर सकते हैं फॉर 1 वीक। साथ में आप बायराटा कार्ब 6 पावर में 1 टाइम 3 डेज के लिए यूज़ कर सकते हैं। और कोल्ड कफ सीवियर है तो आप एक कॉम्प्लीमेंट्री मेडिसिन सिरप स्टोडल, एसबीएल का स्टोडल सिरप आता है, आप उसे 3 स्पून 3 टाइम्स अ डे फॉर 1 वीक के लिए यूज़ कर सकते हैं। 3 स्पून मीन्स मतलब 1 स्पून मॉर्निंग, 1 स्पून आफ्टरनून, 1 स्पून नाइट, 3 टाइम्स अ डे आपको स्टोडल सिरप्स यूज़ कर सकते हैं विदाउट वाटर में मिला के नहीं देना है, डायरेक्ट दे सकते हैं बच्चों को। और बेलाडोना, नेट्रम और मेडिसिन में से किसी एक मेडिसिन को चूज़ करके दीजिए, वो भी डिपेंडिंग और साइनिंग सिम्टम्स, जो आपके बच्चे को जो कंप्लेन है उसके अकॉर्डिंग इनमें से कोई एक मेडिसिन चूज़ करके आप उसे 4 डेज या 1 वीक के लिए यूज़ कर सकते हो। साथ में स्टोडल सिरप भी दे सकते हैं। अगर आपको कुछ क्वेश्चंस पूछने हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, पर आपको डाइट इंस्ट्रक्शंस और मेडिसिन कैसे लेनी है इसको भी फॉलो करना है। ये मैंने डाइट इंस्ट्रक्शंस अपने पहले वीडियोस में मैं बता चुकी हूँ, आप उसमें से देख सकते हैं।